वेलकम दोस्तों, स्वागत है हमारे एक और नए वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं, अगर आपके पास है वीवो T5 लाइट 5G फ़ोन है दोस्तों, उसमें आप रिंगटोन चेंज करना चाहते हो तो कैसे चेंज करोगे। तो रिंगटोन चेंज करने के लिए सेटिंग में आना है, नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है। इतना करने के बाद नीचे आएंगे, इनकमिंग कॉल रिंगटोन पे क्लिक करेंगे। यहाँ से आप रिंगटोन चेंज कर सकते हो जो भी आपको पसंद आती है। चेंज होने के बाद कस्टम रिंगटोन पे क्लिक करके अगर आपकी गैलरी में सॉन्ग पड़े हुए हैं तो उनको भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे म्यूजिक रिकॉर्डिंग्स दी गई हैं, तो इस तरीके से आप मनपसंद रिंगटोन चेंज कर सकते हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना।